पारुल फ्रॉम ट्रैवल टेल्स इंडिया। और अभी मैं आई हूँ बीर बिलिंग हिमाचल में। पैराग्लाइडिंग के लिए तो बहुत फेमस ही है, सब लोगों को पता है। जब भी बीर का नाम आएगा तो पैराग्लाइडिंग ही दिमाग में आएगी। बट बहुत स्पॉट्स हैं जो अनएक्सप्लोर्ड हैं, मोनेस्ट्रीज़ हैं, छोटे छोटे ट्रैक्स हैं, ट्रेल्स हैं। तो वैसे ही एक जगह गुनेहर गांव है। जब आप बीर से बिलिंग की तरफ जा रहे हैं तो गुनेहर गांव आता है, और गुनेहर गांव में गुनेहर वाटरफॉल और बंगोरू वाटरफॉल। तो ये गुनेहर वाटरफॉल का है, बट ये सीजनल होता है। बट इससे आगे अभी हम लोग ट्रैक करके जाएंगे तो दैट इज़ ए हिडन वाटरफॉल, जिसे बंगोरू वाटरफॉल कहा जाता है। ये लोकल्स हैं हमारे साथ, मैंने इनसे पूछा। तो 1 किलोमीटर तक का ट्रैक है, फिर थोड़ा पानी में से भी जाना पड़ेगा, इनका ऐसा कहना है। तो चल के देखते हैं कि कैसा है आगे। यहाँ पे हमें शूज़ यहीं पे खोलने हैं, और जो हिडन वाटरफॉल है उसके लिए थोड़ा और पैदल जाना है। तो वहाँ से आप थोड़ा घुमा के दिखा दो, यहाँ से अंदर जाने वाले हैं। रखी है, नीचे कपड़ों के हालात देख रहे हो, गीली हो चुकी हूँ, पाँव सुन्न हो चुके हैं। लेकिन बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा। और तो विंटर की डेस्टिनेशन नहीं है, गर्मियों में आओगे ज़्यादा मज़ा आएगा। लेकिन आई रियली लाइक द प्लेस। एक ऐसी ब्रेक, ऐसी जगह चाहिए थी, तो मुझे तो बहुत मज़ा आया। तो आप जब भी फिर बिलिंग आओगे पैराग्लाइडिंग के साथ साथ यहाँ पे आना। अब मैं गिर रही हूँ क्योंकि मेरे पाँव सुन्न हो चुके हैं, मुझे बैलेंस नहीं हो रहा है अभी। बाय बाय। स्टार्टेड स्नोइंग, आप देख रहे हो बर्फ पड़ना शुरू हो गई यार। एंड वी आर बैक फ्रॉम वाटरफॉल ट्रैक। कितना मज़ेदार था वो तो आपने देख ही लिया। इतने ठंड के मौसम में गिरते पड़ते, बट बहुत मज़ा आया।
तो आई विल ड्रॉप देयर नंबर इन डिस्क्रिप्शन. आपको इस साइड आना है तो यू कैन टेक देयर हेल्प. राइट, दैट्स इट फ्रॉम Gunehar and the hidden waterfall.